going to continue our equilibrium chapter, in which we have studied in previous lecture that what is equilibrium and how many type of equilibrium. In these topics we have also studied about the reversible reaction and irreversible reaction, means some terms we have discussed in previous lecture. Okay, today we are going to discuss about the type of equilibrium. ठीक है, तो टाइप ऑफ इक्विलिब्रियम में जाने से पहले एक चीज आप लोगों को बता दें, हमेशा आप याद रखो कि आप इसे नोट डाउन कर लेना, ऑलवेज रिमेंबर दैट equilibrium can be attained in reversible reaction only. Reversible reaction only. केवल रिवर्सेबल रिएक्शन में ही इक्विलिब्रियम अटेन हो सकता है, अदरवाइज इक्विलिब्रियम अटेन नहीं होगा. ऐसा क्यों होता है? बिकॉज रिवर्सेबल रिएक्शन कैन नॉट बी स्टॉप्ड. क्लियर है ना? चलो हम इसके बाद डिस्कस करते हैं टाइप ऑफ केमिकल इक्विलिब्रियम. ओके, तो देखो हमने लिखा केमिकल इक्विलिब्रियम. केमिकल equilibrium, chemical equilibrium is divided into two parts. That is, first is known as homogeneous equilibrium and second is heterogeneous equilibrium. Equilibria is the plural form of equilibrium. Okay, homogeneous equilibria. What is homogeneous equilibria? When all the reactants, when all the reactants and products are in same phase का मतलब हुआ कि all reactant and products each are in same phase, means if they are in solid, all are in solid, they are in gas, all are in gas, they are in liquid, all are in liquid. Is that look here an example, that is nitrogen in gaseous state reacts with hydrogen in gaseous state and form 2NH3. This is also in gaseous state. If any one, either the reactant of any one or the product, any one is differ from this phase, they will be heterogeneous, not the homogeneous. Means heterogeneous we can define as ki when when any of the reactant or the product, any of the reactant of the or the product are differ, known as heterogeneous what equilibrium.
अगर इनमें से कोई भी एक एनी वन विल बी डिफर इन फेज, दैट इज नोन एज हेट्रोजीनियस इक्विलिब्रिया, नॉट द होमोजीनियस इक्विलिब्रिया. लाइक इफ यू टेक द एग्जाम्पल, वी कैन राइट एज कैल्शियम कार्बोनेट वॉट सॉलिड breaks down into calcium oxide, what solid, and H2O, sorry, not H2O, that is CO2, CaCO3, yes, that is gas. Look here, calcium carbonate is in solid phase, calcium oxide is also in solid phase, but carbon dioxide is differ from it, that is in gaseous state, hence such type of equilibria is known as heterogeneous equilibria, not the homogeneous equilibria. Is that clear? So copy it and we will move forward. Okay, now we will continue with characteristics of chemical equilibrium. Okay, तो चलो अब डिस्कस करते हैं characteristics chemical equilibrium की. तो ये कौन कौन सी कैरेक्टरिस्टिक्स हो सकती हैं, ठीक है? तो लिखेंगे कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ केमिकल इक्विलिब्रियम. ठीक है, कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ केमिकल इक्विलिब्रियम. तो हमारा फर्स्ट कैरेक्टरिस्टिक्स है केमिकल इक्विलिब्रियम कैन बी ऑब्टेन्ड इन a reversible reaction a reversible reaction. ये तो आप जानते भी हो, दो तीन बार इसको हम लोग डिस्कस कर सकते हैं, बट इसके बाद जो लिखने जा रहे हैं उसे देखो. रिवर्सिबल रिएक्शन कैरिड आउट इन द क्लोज्ड कंटेनर. इफ कंटेनर इज ओपन मीन्स योर वेसल्स इन विच योर रिएक्शन इज गोइंग टू कंप्लीटेड, इफ दैट इज ओपन सिस्टम देन इट विल नॉट बी रिवर्स. व्हाई? लुक हियर, इफ वी हैव अ कैल्शियम कार्बोनेट इन सॉलिड स्टेट After heating calcium carbonate in a closed container, this is closed container, it will break into calcium oxide along with carbon dioxide gas. Is that? Again carbon dioxide, देखो समझो इसको आप. कैल्शियम कार्बोनेट को आपने हीट किया, मिला क्या? कैल्शियम ऑक्साइड एंड कार्बन डाइऑक्साइड. After a little time, when both are in actual mass, or कह सकते हैं हम कि ये दोनों एक sufficient amount में जब मिल गए, when both are in sufficient amount, both can react together and again start to form calcium carbonates. Is that why? Because this vessel is a closed vessel. If we have here calcium carbonate and we heated it. We start to heat it. What will obtain? Calcium oxide, solid state, and this is carbon dioxide in gaseous state. If this vessel is open, then carbon dioxide will be goes out because this is in gaseous state.
and hence calcium oxide cannot react to any other and calcium carbonate cannot be formed. Means what? Ki it will be carried out in a closed container only. Clear? Now, our second topic is the rate of forward reaction decreases and the rate of backward reaction is increases. Increases and both become equal when equilibrium attained. Equilibrium is attained. Okay, the rate of forward reaction decreases and the rate of backward reaction increases till equilibrium will be not attained. Equilibrium जब तक attained ना हो जाए क्या होगा? Rate of forward reaction क्या होगा? Decrease करेगा. Rate of backward reaction क्या करेगा? Increase करेगा. और जैसे ही equilibrium आ जाता है, rate of forward reaction will be equal to the rate of backward reaction. Clear है ना? Means हम इसको यहां से लिख सकते हैं कि rate of forward reaction, rate of forward reaction will be equal to the rate of backward reaction when जब equilibrium will be achieved. जब हमारा equilibrium मिल जाएगा उस समय पर rate of forward reaction और rate of backward reaction ये दोनों क्या हो जाएंगे? Equal हो जाएंगे. याद रखिए rate of forward reaction and rate of backward reaction we are not studying here. Concentration, we are not talking about the concentration. This is the next topic and we will discuss it. First of all, copy it now. Okay, our next means third characteristics is on concentration. So how can we write here? Dekho, third point is, before going on third point we will see a graph of second point. Means agar hum maan lo ki plot karte hain kisi graph par, jo abhi aap second rule dekhe ho, इसे अगर हम ग्राफ पर प्लॉट करें, रेट वर्सेस टाइम, रेट वर्सेस टाइम, तो मान लो यहां अगर रिएक्टेंट है, स्टार्टिंग में रिएक्टेंट अगर टी इक्वल टू जीरो है, रिएक्टेंट का कुछ अमाउंट होगा. भाई मान लो अगर हमारे पास एच टू रिएक्ट्स विथ आई टू एंड फॉर्म 2HI. तो इनिशियल केस में व्हेन टी इक्वल टू जीरो देन दे हैव सम अमाउंट लाइक ए, दिस इज आल्सो ए एंड दिस विल बी जीरो, क्योंकि यहां तो रिएक्शन स्टार्ट हुआ ही नहीं है.
जब रिएक्शन स्टार्ट होगा तो इसका अमाउंट कुछ कम होगा, होगा ना। तो यहां पर हम क्या डिस्कस करते हैं कि इन इनिशियल स्टेट t इक्वल टू जीरो पर रेट या रिएक्शन का ये क्या करेगा, रिएक्टेंट का रेट ये क्या करेगा, डिक्रीज करेगा, ठीक है। और ये प्रोडक्ट का क्या करेगा, इंक्रीज करना शुरू करेगा। जैसे जैसे टाइम बढ़ता जा रहा है रिएक्टेंट का रेट क्या हो रहा है, डिक्रीज कर रहा है, और प्रोडक्ट का रेट क्या करेगा, इंक्रीज करेगा। एट अ टाइम कम व्हेन बोथ विल बी इक्वल एंड दिस पॉइंट इज नोन एज इक्विलिब्रियम। दिस इज रेट ऑफ फॉरवर्ड रिएक्शन, रेट ऑफ फॉरवर्ड रिएक्शन। फॉरवर्ड रिएक्शन मीन्स रिएक्टेंट रेट, जहां से रिएक्टेंट का आपस में रिएक्शन हो रहा है दैट इज फॉरवर्ड रिएक्शन, मीन्स रिएक्टेंट टू प्रोडक्ट। एंड दिस इज रेट ऑफ बैकवर्ड रिएक्शन, ठीक है। रेट ऑफ बैकवर्ड रिएक्शन मीन्स प्रोडक्ट टू रिएक्टेंट, क्लियर है ना। अब देखो हमारा थर्ड पॉइंट है ऑन कॉन्सेंट्रेशन। द कंसेंट्रेशन ऑफ रिएक्टेंट विल बी डिक्रीज एंड द कंसेंट्रेशन ऑफ प्रोडक्ट विल इंक्रीज, ओके। एंड बोथ बिकम कॉन्स्टेंट व्हेन इक्विलिब्रियम अटेन्ड, ओके। मीन्स देखो अगर हम इसे ग्राफ पर प्लॉट करें कंसेंट्रेशन वर्सेस टाइम, तो कहता है कि द कंसेंट्रेशन ऑफ रिएक्टेंट विल बी डिक्रीज। कंसेंट्रेशन यहां से क्या करेगा, डिक्रीज होना शुरू हो जाएगा, ठीक है। और कहता है कि एंड कंसेंट्रेशन ऑफ प्रोडक्ट विल बी इंक्रीज, प्रोडक्ट का कंसेंट्रेशन क्या होगा, इंक्रीज करेगा, ठीक। एंड बोथ बिकम कॉन्स्टेंट एट अ पॉइंट, बोथ विल बी कॉन्स्टेंट, जिस पॉइंट पर ये दोनों कॉन्स्टेंट हो गए दैट इज नोन एज इक्विलिब्रियम। Here, this line indicates concentration of product. This line indicates concentration of reactant. And this indicates equilibrium. Is that? अब यहां पर इसमें कोई कंफ्यूजन नहीं होगा जहां तक मुझे लगता है, बट यहां कंफ्यूजन होना चाहिए। कंफ्यूजन ये होना चाहिए कि क्या इज इट पॉसिबल इन ईच केस बोथ लाइन विल बी इंटरसेक्ट टूगेदर। नो, ये इंटरसेक्ट कर भी सकती है, ये इंटरसेक्ट नहीं भी कर सकती है, ये दोनों मर्ज भी हो सकती है, और ये दोनों एक दूसरे के पैरेलल भी जा सकती है। तो ये डिपेंड करता है उसके सिचुएशन पर, उस रिएक्शन के फॉरवर्ड होने पर और बैकवर्ड होने पर, ठीक है। तो चलो हम देखते हैं कैसे ये
होता है। हालांकि एनसीईआरटी में हमें इससे आगे तो जाना नहीं है, बट दिस कंफ्यूजन विल बी डिक्लेयर्ड। कॉपी इट एंड वी विल मूव। ऑलवेज रिमेंबर दैट रेट ऑफ फॉरवर्ड रिएक्शन विल बी इक्वल टू द रेट ऑफ बैकवर्ड रिएक्शन, बट इन केस ऑफ कंसेंट्रेशन दे विल नॉट बी इक्वल। वॉट विल बी हैपन? बोथ विल बी कॉन्स्टेंट, नॉट इक्वल। सो बी केयरफुल अबाउट दिस पॉइंट। रेट ऑफ फॉरवर्ड रिएक्शन विल बी इक्वल टू द रेट ऑफ बैकवर्ड रिएक्शन, बट इन केस ऑफ कॉन्सेंट्रेशन देयर विल बी नॉट इक्वल, दे विल बी कॉन्स्टेंट, नॉट इक्वल बट कॉन्स्टेंट। सो बी केयरफुल। नाउ लेट अस कंसिडर अबाउट अ रिएक्शन H2 गैस। यहां से लिखना शुरू करते हैं। H2 गैस रिएक्ट्स विद I2 गैस एंड फॉर्म 2HI। ठीक है, मान लेते हैं कि हाइड्रोजन का कुछ अमाउंट आयोडाइड का कुछ अमाउंट से रिएक्शन करता है और प्रोडक्ट क्या बनता है? हाइड्रोजन आयोडाइड। क्लियर है ना? चल अब मान लो शुरू में जब T=0 था, स्टार्टिंग में जब T=0 था मींस रिएक्शन स्टार्ट नहीं हुआ था, तब हाइड्रोजन का एक मोल, हाइड्रोजन कितना था? 1 मोल। आयोडीन इज आल्सो 1 मोल। तो बताओ प्रोडक्ट कितना होगा उस समय? 0। व्हाई? बिकॉज रिएक्शन इज नॉट प्रोसीड, रिएक्शन प्रोसीड ही नहीं हो रहा है। रिएक्शन जब प्रोसीड नहीं हुआ तो हमारा प्रोडक्ट तो बनेगा नहीं। क्यों? क्योंकि टाइम अभी हमारा 0 है। मान लो किसी टाइम T equal to 25 परसेंट इक्विलिब्रियम में आ जाता है, कितने पर? 25% पर। ठीक है, 25% रिएक्शन कंप्लीट होता है और ये रिएक्शन क्या आ जाता है? इक्विलिब्रियम पर आ जाता है। T = 25% तो क्या होगा? हाइड्रोजन कितना हो जाएगा? इसका कुछ अमाउंट डिक्रीज करेगा, कॉन्सेंट्रेशन ऑफ द रिएक्टेंट विल बी डिक्रीजेस। तो कितना डिक्रीज किया? 1 - 1/4, 25% मींस 1/4, ये भी उतना ही डिक्रीज करेगा। और ये जितना डिक्रीज करेगा ये उतना ही क्या करेगा? इंक्रीज करेगा, मींस 2 × 1/4 इट गिव्स 1/2। इज दैट, इसको हटा देते हैं, नीचे वाली लाइन में लिख लेते हैं। ये कितना हो जाएगा हमारा? 3/4। ये कितना हो जाएगा? 3/4 एंड इट विल बी 1/2 हो जाएगा। चलो ये तो हुआ हमारा फर्स्ट कंडीशन। ये क्या हो गया हमारा? लाइन गलत हो गया। ये हो गया हमारा फर्स्ट कंडीशन। ठीक है, अब मान लो T = 50% मीन्स T = 50 आता है, वहां पर इक्विलिब्रियम अगर हमें मिलता है तो ये कितना हो जाएगा? 1 - 1/2 हो जाएगा, 50% डिक्रीज। इट विल बी आल्सो 50% डिक्रीज एंड इट विल बी इंक्रीज बाय 50%। मीन्स ये कितना हो जाएगा यहां हमारा? ये हो गया 1/2, इट विल बी 1/2 और ये कितना हो गया हमारा? 1 हो गया। ये हो गया हमारा सेकंड कंडीशन। ठीक, उसी तरह अगर मान लो T = 75% कंप्लीशन, यहां पर लिखते चलो कंप्लीशन मीन 75% अगर कंप्लीट हो रहा है तो कंप्लीशन। राइटिंग नहीं समझ में आ रही हो तो आवाज समझ में आनी चाहिए। दैट विल बी 25% कंप्लीशन एंड दिस विल बी 0 मीन्स यहां पर तो रिएक्शन ही नहीं है स्टार्ट हुआ है। 75% पर ये क्या हो जाएगा? 1 माइनस हो जाएगा 3/4, इट विल बी आल्सो 1 - 3/4 और ये कितना हो जाएगा? 2 × 3/4 इज इक्वल टू, ये कितना आएगा? 1/4, इट विल बी 1/4 एंड इट विल बी कितना हो जाएगा? 2 × 4 मीन्स 3/2। 3/2 का मतलब हुआ 1.5,
ये कितना हो जाएगा 0.25 एंड इट विल बी ऑल्सो 0.25, क्लियर है ना। ये कितना हो जाएगा 0.5 एंड इट विल बी 1, और ये कितना हो जाएगा हमारा 0.75 एंड ये कितना हो गया 0.5। नाउ प्लॉट ऑल दिस ग्राफ्स। तो देखो कंडीशन नंबर फर्स्ट 25% कंप्लीशन, ऑन 25% कंप्लीशन अगर हम ग्राफ प्लॉट करते हैं किसके बीच, कॉन्सेंट्रेशन वर्सेस टाइम, ठीक है। तो इस केस में हमारा ये क्या होगा 0.25, इट विल बी 0.5, इट विल बी 0.75 एंड दिस इज 0.1। अब बताओ रिएक्टेंट का क्या हो रहा है, कंसंट्रेशन क्या हो रहा है, डिक्रीज हो रहा है। रिएक्टेंट का डिक्रीज कितना हो रहा है 0.75 पर डिक्रीज हो रहा है, मींस इट विल बी सच एच, क्लियर है ना भाई। 25% कंप्लीशन पर ये 0.75 है, तो 0.7 ये रिएक्टेंट का है, तो रिएक्टेंट कहां तक पहुंचेगा 75% पर, यहां पर ये इक्विलिब्रियम को अचीव करना शुरू करेगा। और प्रोडक्ट कितना जा रहा है इस केस में 25 वाले में 0.5, मींस इट विल बी सच एच, और इस कंडीशन पर ये दोनों क्या हो जाएंगे कांस्टेंट हो जाएंगे, मींस व्हाट रिएक्शन विल इक्विलिब्रियम विल बी अचीव ऑन दिस पॉइंट, दिस इज कॉन्सेंट्रेशन ऑफ रिएक्टेंट, दिस विल बी कॉन्सेंट्रेशन ऑफ प्रोडक्ट, और ये क्या हो गया हमारा इक्विलिब्रियम पॉइंट, ठीक है। तो यहां पर हमें क्या मिल जाता है इक्विलिब्रियम। इन दिस केस बोथ ग्राफ विल बी डिफर, बोथ ग्राफ विल बी पैरेलल नॉट इंटरसेक्ट टुगेदर। यही मैं बताने जा रहा था कि क्या ये इंटरसेक्ट करेंगे ये जरूरी है, नहीं बिल्कुल जरूरी नहीं है, इंटरसेक्ट कर भी सकते हैं नहीं भी कर सकते हैं, क्लियर है ना, मर्ज भी हो सकते हैं, डिपेंड करता है उनके कॉन्सेंट्रेशन पर कि कितने परसेंट कंप्लीशन पर वो इक्विलिब्रियम को अचीव कर रहे हैं। समझ में आ रहा है आप लोगों को। नेक्स्ट अगर हम पॉइंट करें, ये तो हुआ हमारा केस नंबर फर्स्ट मींस 25% पर। अब देखो केस नंबर टू, दैट विल बी ऑन 50% कंप्लीशन। मान लो कोई रिएक्शन अगर कंप्लीट हो रहा है 50% कंप्लीट हो रहा है, और वो अपने 50% कंप्लीट होने पर उसका इक्विलिब्रियम पॉइंट हमें मिल जा रहा है, मींस दैट विल बी ऑन इक्विलिब्रियम। तो उस केस में क्या होगा कि अगर हम ग्राफ प्लॉट करते हैं कॉन्सेंट्रेशन वर्सेस टाइम, तो बताओ ये क्या होगा 0.25, this will be 0.5, this will be 0.75 and this will be 1, this is 0.75, क्लियर समझ में आ रहा है ना, नहीं समझ में आ रहा है तो बेटा जूम कर लेना। नाउ अकॉर्डिंग टू रूल रिएक्टेंट का कॉन्सेंट्रेशन क्या होगा, डिक्रीज करेगा, ये ई नहीं आई नहीं ई होगा कंप्लीशन, चलो ये आप लोग इतना तो सुधार सकते हो, मिसपेन हो जाता है कभी कभी। फिर बताओ यहां पर क्या हो रहा है रिएक्टेंट 0.50 मींस यहां से रिएक्टेंट कहां आ रहा है दिस केस 0.50 तक, एंड प्रोडक्ट कहां आ रहा है 1 पर, मींस प्रोडक्ट विल बी ऑन दिस स्टेज। अब ये जो लाइन है यहां से
कांस्टेंट हो जाएंगे, दिस पॉइंट विल बी इक्विलिब्रियम कंडीशन, दिस इज कॉन्सेंट्रेशन ऑफ कॉन्सेंट्रेशन। ये कॉन्सेंट्रेशन बार बार लिखने की जरूरत नहीं है, हम यहां लिख रहे हैं प्रोडक्ट एंड दिस इज फॉर रिएक्टेंट एंड दिस विल बी इक्विलिब्रियम। इज दैट इन दिस केस यू हैव सीन हियर दैट बोथ लाइंस आर इंटरसेक्ट टुगेदर एंड आफ्टर अ सम टाइम आफ्टर अ लिटिल टाइम बोथ विल बी पैरेलल। ओके, इट मींस दे आर इन इक्विलिब्रियम कंडीशन, बोथ विल बी पैरेलल हियर एट दैट पॉइंट वेयर बोथ आर अचीव्ड इन द सेम डायरेक्शन, दैट इज नोन एज इक्विलिब्रियम कंडीशन एंड दिस पॉइंट इज नोन एज इक्विलिब्रियम पॉइंट। क्लियर है? मीन्स जितने पर ये दोनों एक दूसरे को इंटरसेक्ट कर रहे हैं, ये लाइन जितने पर इन दोनों को इंटरसेक्ट कर रही है, दैट इज नोन एज इक्विलिब्रियम पॉइंट। क्लियर है ना? तो यही मैं कहना चाह रहा था कि क्या ये इंटरसेक्ट करेंगे, ये जरूरी नहीं है। चलो थर्ड कंडीशन भी देखते हैं, पहले आप इसको कॉपी कर लो। ओके, अब देखो हमारा ये जो थर्ड पॉइंट है, मीन्स After 75% completion, what type of graph will be produced here? On 75% completion, 75% completion पर हमारा graph क्या बनेगा? This will be time and this will be concentration. Okay? तो ये क्या हो गया बताओ? 0.25, this will be 0.75, this will be 1 and this will be 1.5. okay, ये बेटा एरो है, इसको 11 में नहीं बना लेना, ये एरो है कॉन्सेंट्रेशन का। ठीक है, तो बताओ रिएक्टेंट विल बी ऑन 0.25, दिस विल बी सॉरी रिएक्टेंट विल बी डिक्रीज ऑन 0.25। ओके, एंड कहता है कि व्हाट हैपेंड, प्रोडक्ट विल बी ऑन 1.5, मींस प्रोडक्ट विल बी द कॉन्सेंट्रेशन ऑफ प्रोडक्ट विल बी इंक्रीज, कॉन्सेंट्रेशन ऑफ प्रोडक्ट विल बी इंक्रीज मींस इट विल मूव ऑन 1.5 सच एज इज दैट एंड ऑन दिस पॉइंट बोथ विल बी पैरेलल टुगेदर, दिस पॉइंट विल बी नोन एज इक्विलिब्रियम पॉइंट। This is for product, this is for reactant, and this graph indicates that on 75% what will be happen with reactant and products, means both will be merged also, you have to write here both will be merged also when the reactant and product have same concentration, ठीक है, मीन्स ये ग्राफ ऐसे भी हो सकता है सच एज, समझ रहे हो, इस तरह से भी हो सकता है, यहां रिएक्टेंट और प्रोडक्ट का ये बनेगा, मर्ज भी कर सकते हैं, कब मर्ज करेंगे, जब दोनों का कंसंट्रेशन क्या हो जाएगा, सेम हो जाएगा। ठीक है, तो इसके कुछ पॉइंट्स और बाकी रह जाते हैं, तो उस पर हम लोग डिस्कस करते हैं इन नेक्स्ट क्लास। ओके, टू बी कंटिन्यू इन नेक्स्ट क्लास विथ पार्ट। Okay, thank you.